ट्रैक्टर का बैटरी चोरी कर लिया है रात में। 15 साल से गाड़ी है, आज तक ऐसा नहीं हुआ था। और आज रात में अचानक 3 बजे जब उठे, निकले घर से, तो मन में क्या हुआ, सोचे देख लेते हैं, गरू उरू है बगल में गाड़ी का, तो देख लेते हैं। जब उधर गए, ध्यान दे रहे हैं तो गाड़ी का बैटरी गायब है। अब ऐसा चोर अगर धरा जाए आदमी का हाथ में, आदमी क्या करेगा? उसको पहले मारेगा।